देखो शिखरे आपणଙ୍କୁ स्वागत। आज जुलाई 11 तारिख शनिवार। चलंतु नजर पकेइबा देश विदेशर 30 टी बड़ खबर उपरे। नंबर 1 राखी पूर्णिमारे सुभद्रार पंचम किस्ती। उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिडाଙ୍କ अध्यक्षतार अनुष्ठित एक उच्चस्तरीय प्रस्तुति समीक्षा बैठक अनुଯାयୀ आसंता राखी पूर्णिमा अवसर में सुभद्रा योजनार पंचम किस्ती प्रदान करा जिवो। एथिपाई जुलाई 25 2026 सुधा समस्त अवशिष्ट आवेदनर क्षेत्रीय स्तरीय जांच ई-केवाईसी एवं बैंकिंग लिंक प्रक्रिया शेष करने को निर्देश दिया जाइछि। जुलाई 25 तारिख भितर फिंगरप्रिंट दे आवेदन प्रक्रिया संपूर्ण करने को निर्देश दिया जाइछि। एहा पूर्वरु जो मानकर 5 एकर जमी नाही किंतु सेमाने योजनारू बाद पड़िछंती एबे सेमाने फील्ड तदंतरे अभियोग करि परिबे। प्रथमरु जदि आवेदन करिथिबे एवं कोनोसी किस्ती पाइ नथिबे ताहेले सेमाने अयोग्य विवेचित हेले एककालीन 5टी किस्तीर टंका पाइबे। नंबर 2 रथ यात्रा पई पुरी रे 8 अस्थायी चिकित्सालय 1700 शौचालय। मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी अध्यक्षतार अनुष्ठित एक उच्चस्तरीय समीक्षा बैठक में पुरी रथयात्रा 2026 पई सरकार पक्षर व्यापक सुरक्षा सेवा व्यवस्था ग्रहण कर भक्त मान सुविधा निमंते पुरी रे 8टी अस्थायी चिकित्सालय और 1700टी बायो टॉयलेट स्थापन कर श्रीक्षेत्र उपरे नजर रखिबापई 473टी सीसीटीवी कैमेरा एवं एक समन्वित कमांड एंड कंट्रोल सेंटर व्यवस्था होईछि। या सहित यात्री मानकु ओडिया हिंदी और इंग्राजी भाषा रे जरूरी सूचना प्रदान पई 65टी बड़ एलईडी स्क्रीन मोबाइल संजोग पई स्वतंत्र नेटवर्क टावर एवं श्रद्धालुओं यातायात सहज करबा पई पुरी को 300 रु अधिक स्वतंत्र ट्रेन चलाचल करबा नै बैठक में सूचना दिया जाइछि। नंबर 3 एप्रिल किंबा मे रे हेबो पंचायत निर्वाचन। एसआईआर पई विलंब हेबो प्रक्रिया। 2027 एप्रिल किंबा मे रे हेबो पंचायत निर्वाचन सूचना देले राज्य निर्वाचन आयोगों सचिव संतोष कुमार दास। एसआईआर कार्य चलीथिबारु एथर पंचायत निर्वाचन सामान्य विलंब हेबो। मार्च प्रथम सप्ताह जाए एसआईआर काम चलिबो। काम न सरिबा जाए निर्वाचन करिबा असंभव। निर्वाचन आयोगों सचिव कहिसंती जे पूर्वरु प्रायतः फेब्रुआरी मासरे पंचायत निर्वाचन होइथाए हेले एथर 2027 एप्रिल मे रे पंचायत पौर निर्वाचन हेबो। राज्य रे 2027 मसीह हेबाकु थिबा त्रिस्तरीय पंचायत एवं पौर निर्वाचन पई प्राक प्रस्तुति आरंभ हो जाइछि। आसंता 21 तारिख रे राज्य निर्वाचन कमिशन अध्यक्षतार एक गुरुत्वपूर्ण वीडियो कॉन्फ्रेंस रे अनुष्ठित हेबो। नंबर 4 बिना प्रेस्क्रिप्शन रे 12% रु अधिक अल्कोहल मिसा औषध बिक्री मना। अधिक मात्रा रे अल्कोहल मिसा औषध बिक्री उपरे सरकार कटकणा लगेइछंती। विशेषकर 12% रु अधिक इथाइल अल्कोहल मिसा औषध गुड़ी को डाक्तरंक बिना प्रेस्क्रिप्शन रे बिक्री करा जाई परिबो नाही। निशा पई एसबु औषधर अपव्यवहार हेउथबो अभियोग आसीबा परे सरकार एहा उपरे अंकुश लगेइछंती। 30 मिलीमीटर रु अधिक मात्रार औषध थिबा बोतल जोंथिरे 12% रु अधिक इथाइल अल्कोहल रहिछि सही क्षेत्र रे नुआ नियम लागू करा जाइछि। केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय पक्षरु शुक्रवार एने एक विज्ञप्ति जारी होईछि। ड्रग्स रूल्स 1945 रे संशोधन अणा जाइछि। शेड्यूल के रे रखा जाइथिबो उक्त वर्गर औषध को हटै निया जाई शेड्यूल H1 वर्ग रे रखा जाइछि। नंबर 5 न्यूजीलैंड रे पहुंचिले प्रधानमंत्री मोदी। भव्य स्वागत कले क्रिस्टोफर लक्सन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तांकर 3 देशीय गस्तर शेष पर्याय रे शुक्रवार न्यूजीलैंड रे पहुंचिछंती। विमानबंदर रे न्यूजीलैंड प्रधानमंत्री क्रिस्टोफर लक्सन तांको भव्य स्वागत जणाइछंती। 2 दिनिया गस्त काଳରେ पीएम मोदी प्रधानमंत्री लक्सनଙ୍କ सह आर्थिक वाणिज्यिक संपर्क वृद्धि नै आलोचना करिबा सह प्रवासी भारतीयों को संबोधित करिवे। एही गस्त भारतर एक्ट ईस्ट पॉलिसी एवं मुक्त भारत प्रशांत महासागरीय दृष्टिकोण को आहुरी सुदृढ़ करिवो। प्रधानमंत्री एही न्यूजीलैंड यात्रा तांकर सफल 3 देशीय भ्रमणर समाप्ति आनिबो। पाणीपाग सूचना 14 तारिख बेलू बंगोपसागर रे घूर्णिबलय 17 रे लघुचाप आशंका। रथयात्रा समय राज्य में पुणी वर्षा बढ़िबो। 14 व 15 तारिख बेलू बंगोपसागर रे पुणी घूर्णिबलय सृष्टि होई पारे। 17 तारिख सुधा यह लघुचापर रूप नेब। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और संलग्न ओडिशा पश्चिमबंग उपकूल रे यह लघुचाप सृष्टि हेब। यह प्रभाव रे राज्य में अधिक वर्षा संभावना अछि। पाणीपाग विभाग विस्तारित आकलन रे एभली पूर्वानुमान करा जाइछि। 9 रु 15 तारिख जाए राज्य में विक्षिप्त स्थान रे वर्षा आशंका अछि। 13 और 14 तारिख रे राज्यर किछि स्थान रे प्रबलरू अति प्रबल वर्षा राज्य में अधिक वर्षा संभावना होई पारे। 11 तारिख रे बालेश्वर भद्रक सुंदरगढ़ केन्दुझर और मयूरभंज रे वर्षा होई पारे। नंबर 6 यूडाइस प्लस 2025-26 रिपोर्ट प्रति 100 जन रे 10 छाड़ुछंती पाठपढ़ा।
राज्य में ड्रपआउट हार कमेवा सरकार विभिन्न प्रकार योजना प्रस्तुत करुछंती किंतु ड्रपआउट हार कमिब कौन वर्ष को वर्ष बढ़िबारे लागिछि। अन्यपटे जातीय स्तर में ड्रपआउट हार कमुछि। एपरिकी ओडिशार पड़ोशी राज्य झारखंड, पश्चिमबंग, आंध्र प्रदेश समेत अन्य राज्य मानकरे मध्य ड्रपआउट हार कमिछि। ओडिशा क्षेत्र में 2023-24 शिक्षावर्ष में यह 9.1% थिबा बेले 2024-25 रे 9.8% पहुंचीथिला। हेले चलित वर्ष प्रकाशित 2025-26 रिपोर्ट रे यह पुणी बढ़ी 10% रे पहुंचीछि। केंद्र शिक्षा मंत्रालय पक्षरु प्रकाशित यूनिफाइड डिजिटल इनफॉरमेशन ऑन स्कूल एजुकेशन यूडाइस रिपोर्ट 2025-26 रे यह देखिबाकू मिलिछि। एही रिपोर्टटी जातीय शिक्षा नीति ढांचारे प्रस्तुत करा जाइछि। नंबर 7 ओपीएससी प्रिलिमिनारी परीक्षाफल प्रकाशित। ओडिशा जनसेवा आयोग पक्षरु अनुष्ठित ओपीएससी रो प्राथमिक पर्याय परीक्षार फल प्रकाशित होईछि। शुक्रवार एने ओपीएससी पक्षरु विज्ञप्ति प्रकाश पाइछि। एही परीक्षा चलित वर्ष जून 7 तारिख रे अनुष्ठित होईथिला। 1905 जन महिलांक समेत 5690 जन ए प्राथमिक परीक्षा रे कृतकार्य होईछंती। यार लिखित परीक्षा चलित वर्ष अक्टोबर रे कराजिबाकू ओपीएससी योजना रखिछि। नंबर 8 केजी रु पीजी मागणा शिक्षा विवाद स्पष्टीकरण रखिले उच्च शिक्षा मंत्री। केजी रु पीजी मागणा शिक्षा को नहीं सारा ओडिशा रे द्वंद्व देखा देइछि। जुक्त 2 यूजी पीजी पाठ्यक्रम रे नामलेखा आरंभ होइथिले हें सरकार पक्षरु स्पष्ट निर्देशावली जारी होई नाही। फी आदाय को नहीं अभिभावक माने असंतोष व्यक्त करिबा परे उच्च शिक्षा गणशिक्षा विभाग अधिकारी माने आज दिन तमाम मानस मंथन करिसंती। संध्यारे गणशिक्षा सचिव उच्च माध्यमिक शिक्षा निर्देशालय और माध्यमिक शिक्षा निर्देशालय को संशोधित पत्र लिखि समस्त फी छाड़ हेबा कथा उल्लेख करिसंती। उच्च शिक्षा मंत्री सूर्यवंशी सूरज कहिसंती वर्तमान साधारण प्रक्रिया रे ही नामलेखा बाबद पिलांकठारु टंका निया जाउछि। सेमाने टंका फेरी पाइबे। केवल सरकारी और सरकारी अनुदान प्राप्त कॉलेज पई एही नियम लागू हेउछि। नंबर 9 प्रकाश पाइला इंटीग्रेटेड टीईपी पाठ्यक्रम रे नामलेखा पई प्रथम मेधा तालिका। शिक्षावर्ष 2026-27 निमंते इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम अर्थात आईटीईपी पाठ्यक्रम रे नामलेखा पई प्रथम मेधा तालिका आज साम्स पोर्टाल रे प्रकाशित होईछि। नेशनल कॉमन एंट्रांस टेस्ट मार्क आधार रे मेधा तालिका प्रकाशित होईछि। उच्च शिक्षा विभाग अधीन रे शिक्षावर्ष 2026-27 पई इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम पाठ्यक्रम रे सर्वमोट 1500 सीट रहिछि। इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम पाठ्यक्रम पई 10,647 जन छात्र छात्री आवेदन करिथिबा बेले 1463 जन छात्र छात्री प्रथम मेधा तालिका रे स्थान पाइछंती। नंबर 10 चलित मासरे हाइड्रोजेन रे चलिबो देशर प्रथम ट्रेन। चलित मासरे हाइड्रोजेन इंधन रे प्रथम ट्रेन देश रे चलिबो। हरियाणार जिंद रु सोनीपत मध्य यह ट्रेन चलाचल करिबो। दुई स्थान मध्य दूरता 89 किलोमीटर रही। हाइड्रोजेन रे चालित ट्रेन टी दिन को 2टी ट्रिप करिबो अर्थात 356 किलोमीटर यात्रा करिबो। एही ट्रेन रे 10टी बगी रही। 1200 किलोवाट हाइड्रोजेन इंधन सेल एथिरे लागिछि। ट्रेन टी घंटा प्रति सर्वाधिक 75 किलोमीटर बेगरे चलिबो। ट्रेन चलाचल सफल हेबा परे आगामी दिन में संपूर्ण विद्युतकरण होई नथिबा मार्ग रे हाइड्रोजेन इंधन रे परिचालित ट्रेन चलाचल व्यवस्था कराजिबो। नंबर 11 2029 को घुंचिला तारचेर बिमड़ागढ़ रेलपथ प्रकल्प। बहु प्रतीक्षित तारचेर बिमड़ागढ़ नूतन रेलपथ प्रकल्पर भाग्य फिटी पारुनी। बारंबार प्रकल्पर निर्माण अवधि बढ़िबारे लागिछि। एबे पुनर्बार 2029 मार्च 31 तारिख को घुंचई दिया जाइछि। प्रकल्पर स्थितावस्था नहीं गत जून 29 तारिख में समाजसेवी विमल कुमार बीसी पूर्वतन रेलबाई कर्तृपक्ष दृष्टि आकर्षण करते। जवाब में रेलबाई कर्तृपक्ष यह परिवर्तित अवधि विषय उल्लेख करिसेंती। तेबे प्रकल्प पई आवश्यक होतुबा अवशिष्ट घरोई जमी शीघ्र अधिग्रहण कराजिबाकू शर्त रखाଯାଇଛି। अर्थात यथाशीघ्र जमी अधिग्रहण संपन्न न हुए ताहेले प्रकल्प पुणी घुंचिबार आशंका रहिछि। प्रकल्पर अवधि बारंबार घुंचुथिबारु असंतोष व्यापक हेलाणी। अपरपक्षे प्रशासनिक अवहेला जोगु जमी अधिग्रहण बेग धरी पारुनी। नंबर 12 राजपालଙ୍କୁ जेल दंडादेश। तड़कोटଙ୍କ राय कायम रखिले दिल्ली हाईकोर्ट। बहुचर्चित चेक बाउंस मामला रे दिल्ली हाईकोर्ट शुक्रवार बॉलीवुड अभिनेता राजपाल यादवଙ୍କ विरोध में तड़कोटଙ୍କ राय को कायम रखिछंती ओ तांकु 3 मास जेल दंडादेश रे दंडित करिछंती। ट्रायल कोर्टଙ୍କ राय को चैलेंज करी राजपाल और अन्यमानଙ୍କ द्वारा दायर होइतिबा आवेदन को आज दिल्ली हाईकोर्ट खारज कर दैछंती। दिल्ली हाईकोर्टर विचारपति स्वर्णकांत शर्मा खंडपीठ तांका राय रे कहिछंती राजपाल यादवଙ୍କୁ अनेक सुजोग दिया जाइथिला किंतु से तांको प्रतिश्रुति पूर्ण करि नथिले। जस्टिस सूर्यकांत ट्रायल कोर्टଙ୍କ दंडादेश को कायम रखी आसंता 3 मास राजपालଙ୍କୁ जेल रे काटिबाकू पड़िबो बोली कहिथिले। नंबर 13 जुलाई 14 रे समस्त पौरांचल रे पालन हेबो नमस्ते दिवस।
सफाई मित्रों अमूल्य अवदान को सम्मान जणाइबा एवं सुरक्षित जांत्रिक स्वच्छता व्यवस्था को प्रोत्साहित करने उद्देश्य चलित मास 14 तारिख में राज्यर समस्त पौरांचल में नमस्ते दिवस पालन करा जिवो। एने गृह और नगर उन्नयन विभाग पक्षर समस्त महानगर निगम पौरपालिका और विज्ञापित अंचल परिषद को आवश्यक निर्देश जारी कर भारत सरकार सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्रालय एवं गृह और सहरांचल व्यापार मंत्रालय नेशनल एक्शन फॉर मेकानाइजेशन सैनिटाइजेशन इकोसिस्टम कार्यक्रम अनुजाई एही दिवस पालन करा जाउछि। नंबर 15 जातीय संगीत पूर्व वंदे मातरम गान बाध्यतामूलक। केंद्र गृह मंत्रालय पक्षर जातीय संगीत जनगण मन एवं जातीय गीत वंदे मातरम गान तथा यार परिवेषण को नहीं समस्त राज्य केन्द्रशासित अंचल एवं केंद्रीय मंत्रालय गुड़िक एक नूतन निर्देशनामा जारी कर मंत्रालय पक्षर यह नियम गुड़ी को कड़ाकड़ी भाव पालन करने को निर्देश दिज्व सह एक स्पष्ट प्रोटोकॉल धार्य कर गृह मंत्रालय समस्त राज्यर मुख्य शासन सचिव प्रशासक एवं केंद्रीय सचिव मानक चिठी लिखि यह सूचना देछि। नुआ नियम अनुଯାयी जो सरकारी कार्यक्रम में उभय जातीय संगीत और जातीय गीत परिवेषण कराजिवो सेठारे वंदे मातरम प्रथमे गान कराजिवो एवं एहापरे जाई जातीय संगीत गान कराजिवो। नंबर 16 अमेरिका ईरान संघर्ष जारी। हरमुज प्रणाली रे जहाज चलाचल ठप। अमेरिका और ईरान मध्य पुणी थे संघर्ष तीव्र होगा पर विश्वर सबुठारु गुरुत्वपूर्ण तैल परिवहन पथ हरमुज प्रणाली रे जहाज चलाचल प्राय ठप हो जाइछि। यार प्रभाव रे विश्व इंधन बजार में नुआ अनिश्चितता सृष्टि होइछि। पूर्वर युद्ध जोगु जोगाण बाधाप्राप्त होइथिबा बेले वर्तमान जहाज चलाचल ह्रास परिस्थिति को आहरी जटिल करिछि। सामुद्रिक तथ्य संस्था लॉयड्स लिस्ट इंटेलिजेंस अनुसार जुलाई 7 परठारु 10,000 टन रु अधिक क्षमता विशिष्ट कौनसी बड़ जहाज जड़पथ दे यातायात करिनाही। जदियो अति कम रे 2टी जहाज परिचय व्यवस्था बंद रखी यही पथ अतिक्रम करिथिबा अनुमान करा जाउछि। नंबर 17 पोक्सो मामला लुचेइबा गुरुतर अपराध कहिले सुप्रीम कोर्ट। शिशु यौन निर्यातना रोकिबा आईन पोक्सो एक्ट अधीन एक गुरुत्वपूर्ण राय प्रकाश करिसेंती सुप्रीम कोर्ट। कोर्ट स्पष्ट करिसेंती जे कोनसी पीड़ित शिशुठारु यौन निर्यातनार सीधासड़क सूचना पाइबा परे स्कूल कर्तृपक्ष किंबा कोनसी व्यक्ति निज स्तर में गुप्त जांच करी पुलिस को न जणाई रही पारिबे नाही। यह करिबा एक दंडनीय अपराध। नंबर 18 ईरान को पुणी कड़ा चेतावनी देले नेतान्याहू। इस्राएल प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतान्याहू ईरान विरोध में सामरिक अभियान संपर्क में पुणी थे कड़ा आभिमुख्य प्रकाश करिसेंती। से कहिसेंती ईरान सह संघर्ष एपर्यंत शेष होई नाही। ईरान परमाणु कार्यक्रम को संपूर्ण भाव बंद न करिबा पर्यंत इस्राएल निजर लक्ष्य पूरण होइछि बोली मने करिबो नाही। गुरुवार हाटजेरिम एयरबेस रे इस्राएल वायुसेना समारोह रे एक अभिभाषण दे इस्राएल प्रधानमंत्री यह कहिसेंती। नेतान्याहूଙ୍କ कहवा अनुसार ईरान पाखरे एबेबी विपुल परिमाणर उच्चमानर समृद्ध यूरानियम रहिछि। यहाकू ईरान रु हटेइबा सह सेठारे थिबा यूरानियम समृद्धीकरण केन्द्र गुड़िक बंद करिबा आवश्यक। नंबर 19 14 जुलाई रे महाकाश जीवे भारतीय वंशोद्भव नासा महाकाश यात्री अनिल मेनन। अमेरिकार महाकाश गवेषणा संस्था नासार महाकाशचारी भारतीय वंशोद्भव अनिल मेनन इतिहास रचिबाकू जाउछंती। अनिल मेनन जुलाई 14 तारिख में प्रथम थर पर आंतर्जातिक स्पेस स्टेशन जीवे। 49 वर्षीय मेनन रूसीय महाकाशचारी पैत्र डुब्रोव एवं आन्ना किकिनांक सह काजाखस्तान बैकानूर कस्मोड्रम रु रोसकस्मस सोयुज MS-29 महाकाशयान उड़ाण करिवे। यह मिशन प्राय 8 मास पर्यंत चलिबो। नंबर 20 राम मंदिर रु चोरी दान अर्थ स्टॉक मार्केट रे निवेश 30टी बैंक अकाउंट जबत। राम मंदिर दान पांठिर आत्मसात घटनार तदंत परिसर वृद्धि पाइछि। तदंतकारी माने अभियुक्तों द्वारा चोरी होइथिबा टंकर एक अंश स्टॉक मार्केट एवं अन्यान्य आर्थिक कारबार में निवेश करा जाइथिबा जानिबाकू पाइछंती। दान अर्थ को केवल लुचेइबा पई नुहे बरं लाभ पाइबा पई मध्य व्यवहार करा जाउथिला। अयोध्या पुलिस अभियुक्तों घर पुणी थे चढ़ऊ करने सहित सेमानक बैंक अकाउंट को जबत करिछि। तदंत संपर्क में अवगत थिबा सूत्ररू जଣାपड़ी जे पुलिस गुरुवार अभियुक्त अनुकल्प मिश्र को तांको घर को नैथिला। जेरा बेले अनुकल्प मिश्र कहिथिला जे से ओ अविनाश शुक्ला चोरी टंका को स्टॉक मार्केट रे निवेश पई व्यवहार करिथिले। नंबर 21 जमी लीज रेकर्ड्सर सठिक रक्षणाबेक्षण निमंते राजस्व विभाग कड़ा निर्देश। जमी लीज संबंधी मामलें उच्च न्यायालय आदेश और विधिबद्ध प्रक्रियार यथार्थ पालन को सर्वोच्च गुरुत्व दे आवश्यक सठिक संरक्षित रेकर्ड प्रदान करने निमंते राजस्व विपर्यय परिचालना विभाग पक्षर दृढ़ निर्देश जारी कर ए संक्रांत राजस्व विपर्यय परिचालना विभाग अतिरिक्त मुख्य शासन सचिव डॉक्टर अरविंद पाढ़ी समस्त जिलापाल को चिठी लिखि निर्देश देइछंती। संप्रति एक मामलें उच्च न्यायालय राय को दृष्टि रखी
विभाग स्पष्ट करिछि जे जमी लीज संक्रांतीय समस्त मामलारे न्यायालयଙ୍କ आदेश प्रचलित आईन एवं निर्धारित प्रक्रियार सठिक अनुपालन कराजिवो। कौनसी प्रकारर अवहेला किंबा विलंब को गुरुतर भाव विवेचना कराजिवो। नंबर 22 विश्वर सबुठारु सुरक्षित देश भितर आइसलैंड डेनमार्क शीर्ष रे। इंस्टीट्यूट फॉर इकोनॉमिक्स एंड पीस विश्वर सबुठारु सुरक्षित देशगुड़िकर एक नूतन रैंकिंग प्रकाश करिछि। एही रैंकिंग रे कम स्कोर अर्थ हेउछि देश अधिक सुरक्षित, सेभଳି अधिक स्कोर अर्थ हेउछि देश कम शांतिपूर्ण। एथिरे आइसलैंड क्रमगत 14तम वर्ष पई विश्वर सबुठारु सुरक्षित देश भाବରେ रहिछि। ଏହି ତାଲିକାରେ ନରୱେ, ସ୍ୱିଡେନ ଇତ୍ୟାଦି ୟୁରୋପର ନର୍ଡିକ୍ ଦେଶଗୁଡ଼ିକ ଅଛନ୍ତି। 2026 ବିଶ୍ୱ ଶାନ୍ତି ସୂଚକାଙ୍କରେ 163 ଦେଶ ମଧ୍ୟରୁ ଭାରତ 127ତମ ସ୍ଥାନରେ ଅଛି। ସୂଚକାଙ୍କରେ ଭାରତର ପିସ୍ ସ୍କୋର 2.40। ଭାରତର ରାଙ୍କିଙ୍ଗ ଗତ ବର୍ଷ ତୁଳନାରେ 3 ସ୍ଥାନ ତଳକୁ ଖସି ଯାଇଛି। ଭାରତ, ପାକିସ୍ତାନ, ଆଫଗାନିସ୍ତାନ ଏବଂ ବାଂଲାଦେଶ ଭଳି କିଛି ପ୍ରମୁଖ ଦେଶ ତୁଳନାରେ ଏବେ ବି ଭଲ ସ୍ଥିତିରେ ଅଛି। ନମ୍ବର 23 ବାଂଲାଦେଶ ଫେରିବେ शेख हसीना, କହିଲେ ନିଜ ମାଟିରେ ହିଁ ମରିବାକୁ ଚାହେଁ। बांग्लादेशर पूर्वतन प्रधानमंत्री शेख हसीना देशरू निर्वासित हेबर दीर्घ दिन पर आसंता डिसेम्बर मास सुधा से एवं तांको दल आवामी लीगर अन्यान्य निर्वासित नेता माने स्वेच्छाकृत भाव बांग्लादेश फेरिबा योजना करुथुवा से कहिसंती। सेठारे पहुंचीबा मात्रे तांको गिरफ कराजिबो किंबा हत्या कराजिबार आशंका थिले मध्य से निज देश को फेरी अदालत रे आत्मसमर्पण करिवे बोली स्पष्ट करिसंती। एही प्रत्यावर्तन नै वर्तमानर ढाका प्रशासन बा कामचला सरकार सह सेमानकर कोनोसी जोगाजोग होई नथिबा से सूचना देइछंती। नंबर 24 बीएचयू उपरे 2.65 कोटी टंकर परिवेश क्षतिपूरण। उत्तर प्रदेशर वाराणसी स्थित बनारस हिंदू विश्वविद्यालय परिसर में बिना अनुमति 33टी गछ कटा जाइथिबा अभियोग रे विश्वविद्यालय को 2 कोटी 65 लाख टंकर परिवेश क्षतिपूरण देवाकू कुहाଯାଇଛି। जातीय ग्रीन ट्रिब्यूनल निर्देश क्रमे उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एही क्षतिपूरण आकलन करिछि। नंबर 25 अमरनाथ यात्रार मात्र 5 दिन में तरड़ीगला बरफ शिवलिंग। चलित वर्षर 57 दिनिया अमरनाथ यात्रा आरंभ होबार मात्र 5 दिन मध्य पवित्र अमरनाथ गुंफारे प्राकृतिक भाव सृष्टि होउथिबा बरफ शिवलिंग प्राय संपूर्ण तरड़ी जाइथिबा घटना को नहीं चिंता बढ़ी। गत वर्ष पहलगाम आक्रमण पर चलित वर्ष रेकर्ड संख्यक भक्त यात्रा रे शामिल होइथिबा बेले बरफ शिवलिंग एते शीघ्र तरड़ी जिबा परिवेश यात्रा परिचालन को नहीं नुह वितर्क सृष्टि करिछि। नंबर 26 ओडिशा सरकार को 1.61 कोटी लाभांश प्रदान कला ओटीडीसी। ओडिशा पर्यटन उन्नयन निगम ओटीडीसी आर्थिक वर्ष 2024-25 पई ओडिशा सरकार को 1.17 कोटी लाभांश प्रदान करिछि। उपमुख्यमंत्री तथा महिला और शिशु विकास मिशन शक्ति एवं पर्यटन मंत्री प्रभाती परिड़ा ओटीडीसी परिचालना निर्देशक दीपंकर महापात्र ठारू ए चेक ग्रहण करिसंती। एही अवसर में विभागीय मंत्री ओडिशार पर्यटन भित्तिभूमि एवं सेवा प्रदान को अधिक सुदृढ़ करने दिगरे ओटीडीसी निरंतर प्रचेष्टा को प्रशंसा करथिले। नंबर 27 जुलाई 13 रे बंद रहिबो मुख्यमंत्री जन अभियोग शुणाणी। आसंता सोमवार जुलाई 13 तारिख में मुख्यमंत्री जन अभियोग शुणाणी कार्यक्रम बंद रहिबो। मुख्यमंत्री अन्यान्य गुरुत्वपूर्ण कार्य थिबारु आसंता सोमवार 13 तारिख में मुख्यमंत्री जन अभियोग शुणाणी बंद रहिबो। परवर्ती अभियोग शुणाणीर तारिख जनसाधारण को संवादपत्र तथा अन्य गणमाध्यम जरिया जणई दियाजिवो। ए संपर्क में साधारण प्रशासन और साधारण अभियोग विभाग पक्षरु सूचना दिया जाइछि। नंबर 28 पुणी दुर्बल हेब मौसुमी, प्रबल वर्षा परे एबे एलनिनो भय। भारत में दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायुर चमत्कार प्रत्यावर्तन पर पुणी थे वर्षार परिमाण ह्रास पाइबा नहीं पूर्वानुमान करा जाइछि। विगत 9 दिन धरी क्रमगत भाव हेउथिबा प्रबल वर्षा जोगुं देश में स्वाभाविक वर्षार नियंटिया स्थिति सुधुरी प्राय 14.3% को आसीथिला। मात्र एही सफल प्रत्यावर्तन अल्प दिनिया प्रमाणित हो पारे बोली पाणीपाग विशेषज्ञ माने चेतावनी दैछंती। प्रशांत महासागर में सक्रिय थिबा एलनिनो प्रभाव जोगुं मौसुमी पुणी थे दुर्बल हेबाकू जाउछि, जहाँ चाष कार्य उपरे प्रतिकूल प्रभाव पकेइबो। नंबर 29 फ्रांस सेमिफाइनाल रे मेसी समकक्ष हेले एम्बापे। चलित फीफा विश्वकप्र प्रथम क्वार्टर फाइनाल रे बाजी मारी नहीं 2022 मसीहार उपविजेता फ्रांस। किलियान एम्बापे दल 4 वर्ष तलर प्रदर्शन को दोहरई सेमिफाइनाल रे पहुंची जाइछि। कतार विश्वकप्र सेमिफाइनाल रे समान मोरक्को को हरई फ्रांस फाइनाल रे प्रवेश करिथिला। गुरुवार प्रथम क्वार्टर फाइनाल रे एही यूरोपीय महाशक्ति 2-0 गोल रे मोरक्को को परास्त करी तृतीय थर ट्रॉफी तोड़ी धरिबा सुजोग ठारू 2टी विजय दूर रे रहिछि। गुरुवार विलंबित राति रे शेष होइथिबा मैच रे फ्रांस एकाधिक सुजोग हाथछड़ा करिबा सह प्रथमार्ध को गोल शून्य रे शेष करिथिला। नंबर 30 शनिवार पंचम 2020 मूलपोचरू वर्तिबा लक्ष्य भारत।
इंग्लैंड विपक्ष 5 मैच विशिष्ट T20 श्रृंखलार प्रथम मैच वर्षा जोगु बातिल हेबा परे भारत परवर्ती 3 मैच हारी जाइछि। फଳରେ ଏହି ଶୃଙ୍ଖଳା 0-3ରେ ଭାରତ ପରାସ୍ତ ହୋଇଛି। ଶନିବାର ଏହି ଶୃଙ୍ଖଳାର ପଞ୍ଚମ ତଥା ଶେଷ ମ୍ୟାଚ୍ ଖେଳାଯିବାକୁ ଥିବାବେଳେ ଭ୍ରମଣକାରୀ ଭାରତ ସମ୍ମାନ ରକ୍ଷା କରିବା ସହ ମୂଳ ପୋଚ୍ ପରାଜୟ ଏଡ଼େଇବା ଲକ୍ଷ୍ୟ ନେଇ ପଡ଼ିଆକୁ ଓହ୍ଲାଇବ। ନୂଆ ଅଧିନାୟକ ଶ୍ରେୟସ ଆୟରଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ଭାରତ ତାର ୟୁକେ ଗସ୍ତ ବେଲଫାଷ୍ଟରୁ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲା। ସେଠାରେ ଦୁର୍ବଳ ଆୟର୍ଲାଣ୍ଡଠାରୁ 0-2ରେ T20 ଶୃଙ୍ଖଳା ହାରିବା ପରେ ଇଂଲଣ୍ଡରେ ପହଞ୍ଚିଥିଲା। ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଦେଖିଥିବାରୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ।